आप भी इंटरनेट पे देखते होंगे कि लोग पीसी बिल्ड कर रहे हैं, तो आपका भी मन करता होगा पीसी बिल्ड करने का। तो मैं आपको ये फ्री में करा दूंगा। उसके लिए आपको आना buildcourse.com पर। यहाँ पर आप 3D पीसी बिल्ड कर सकते हो। पीसी का कैबिनेट सेलेक्ट करना होगा, अपने अकॉर्डिंग सारे पार्ट्स लगाने हैं, दुनिया के सारे ग्राफिक्स कार्ड, सारे रैम्स एक्सप्लोर कर सकते हो। एंड पूरा पीसी बिल्ड होने के बाद आपको आपके पीसी का प्राइस भी पता चल जाएगा। इंडिया में इसका प्राइस ज़्यादा होगा क्योंकि यहाँ जीएसटी ज़्यादा है। पीसी का बेंचमार्क स्कोर और कौन से गेम में कितना एफपीएस मिलेगा ये भी देख सकते हो आप। तो इस वेबसाइट की लिंक अगर आपको भी चाहिए तो मुझे फॉलो करके ये रील अपने 3 दोस्तों को शेयर करो और कमेंट कर दो पीसी, और इसका लिंक मैं आपको पर्सनली डीएम कर दूंगा।